जा रहे हो ना गाड़ियों में भर, तो भाई ये सारे कान खोल के, ये जो जा रहे हो ना गाड़ियों में भर भर के, बकरा मंडी बकरा मंडी बकरा मंडी, गाय मंडी, और वहां से भर भर के ला रहे हो गाय, तो गाय के वो हमारी नजर से देखो ना तो तुम लोग हमें लग रहे हो तो डंगर। जिस तरीके की तुम लोग हमारे साथ हरकतें करते हो ना, पूरे रास्ते कोई हमें लात मार रहा है, कोई हमें थप थप करके मार रहा है और कह रहा है हाँ भाई कितने का लिया, दूसरा भी थप थप करके मार रहा है। अरे तुम्हारी वो सीढ़ियों पे थप थप करके मारे हम। और उसके बाद जब हमें गाड़ी से उतारते, पूरे मोहल्ले के सारे डंगर बच्चे, सारे जंगली खबीज किस्म के बच्चे अपने छोड़ देते हो हमारे ऊपर। कोई कोई कर रहा है, कोई कह रहा है गोयो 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 गोयो। अरे गाय आई है तुम्हारी नानी थोड़ी आई है जब आगे चले आ रहे हो। इतना सता रहे, कोई दुम खींच रहा है, कोई कान खींच रहा है। बदतमीज, अपने बदतमीज बच्चों को कंट्रोल में करो। हमसे सवाब भी कमाना है, हमारी बिरयानी भी खानी है, बदतमीजी भी हमारे साथ, और फिर टलाने भी वहीं लेके जा रहे हैं जहां गर्लफ्रेंड रहती है। शेमलेस पीपल।